अक्सर सुजुकी मेहरान, बुलान और रावी के अंदर मसला आता है। ज़रा करीब आएँ, जब इसका टेपर कवर खोलते हैं तो ये इसका स्क्रू कोई ना कोई इन 8 में से कोई एक ना एक लाजमी खुला मिलेगा। ये अक्सर इन गाड़ियों के अंदर मसला आता है। इसको अभी हम करेंगे टाइट। ये इस तरह आप जब टैपट करेंगे, हम टैपट करने के लिए मैंने इसको खोला, जब टैपट करने के लिए इसके टैपट कवर को खोला तो देखा कि इसका ये वाला स्क्रू लूज था। आपने जब भी इसको टाइट करना है तो इसके साथ ऐसे टाइट करना है ताकि ये दोबारा लूज ना हो। अगर ये लूज हो के इंजन के अंदर गिर जाता है तो इससे इंजन के अंदर एक आवाज़ पैदा होगी जो कि आपके इंजन को फारिग कर सकती है। अल शिफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार एसी, गुजरावाला रोड, जिना चौक, हाफिजाबाद।